विशालगडावर हिंसाचार करणाऱ्या कठोर कारवाई दगडफेक व जाळपोळीमध्ये नुकसान झालेल्या निष्पाप लोकांना आर्थिक मदत करण्याची मागणी कोपरगाव येथील मुस्लिम समाजाच्या वतीने आज शुक्रवार दिनांक एकोणावीस रोजी कोपरगाव तहसील येथे निवेदन देऊन करण्यात आले आहे या झालेल्या प्रकारामुळे पुरोगामी महाराष्ट्राला काळीमा फासणारी घटना घडली आहे कोपरगाव शहरात सकल मुस्लिम समाजाच्या वतीने देण्यात आलेल्या निवेदनात असे म्हटले आहे की छत्रपती शिवाजी महाराजांनी एकोणऐश सोळाशे एकोणसाठमध्ये विशालगड जिंकून घेतला होता जवळपास त्रेचाळीस वर्ष मराठ्यांची विशाल गडावर सत्ता होती मात्र त्या काळात शिवरायांनी दर्गा व मस्जिद या वास्तूंच्या मूळ स्वरूपाला धक्का बसला नव्हता म्हणजेच या वास्तू सोळाशे एकोणसाठच्या अगोदर अस्तित्वात होत्या विशालगडाच्या पायथ्याखाली असलेल्या गजापूर गावात जमावाने दगडफेक जाळपोळ केली यामध्ये अनेक घरे वा घरे वाहने जळून खाक झाली विशेष म्हणजे अतिक्रमणाशी या गावाचा कोणाचाही संबंध नव्हता ही घटना अल्पसंख्याक समाजावर टार्गेट करून हिंसाचार घडवण्यात आला आहे अतिक्रमण मुद्दा हे न्यायालयात न्यायप्रविष्ट आहे अतिक्रमण विरोधी मोहिमेत कायदेशीर प्रक्रिया पाळली जात नाही कायदा हातात घेण्याच्या कोणालाही अधिकार नाही म्हणून सदरील प्रकरणाची सखोल चौकशी करून जाळपोळ झालेल्यांना आर्थिक मदत देण्याची मागणी सकल मुस्लिम समाजाच्या वतीने देण्यात आलेल्या निवेदनात करण्यात आली आहे यावेळी कोपरगाव तालुक्यातील सकल मुस्लिम समाज व तहसील कार्यालयात जमला होता ये गुजारिश करता हूँ निवेदन करता हूँ कि हमारे आज आने का जो मकसद है आज हम लोग जमा हुए हैं हमारे जमा होने का मकसद ये तो विशालगढ़ के अंदर जो मस्जिद पर और मुसलमानों पर हमला किया गया उनकी दुकानें जलाई गई उनके कारोबार को उद्वस्त किया गया और उनको जो नुकसान पहुंचाया गया है ये जो घटना हुई है ये घटना हमारे महाराष्ट्र के अंदर शुरू हुई है और ये महाराष्ट्र के अंदर जो ये सिलसिला शुरू किया जा रहा है ये चंद लोग है जो इस माहौल को खराब करना चाहते हैं बिगाड़ना चाहते हैं और आपस में तोड़ और दुश्मनी पैदा करना चाहते हैं लिहाजा मैं हमारे तहसीलदार साहब से और प्रशासन से और सारे अधिकारियों से ये गुजारिश करता हूँ कि वो इस पर रोक लगाए और इस पर कड़ी कार्रवाई करे जो दोषी है जो जालिम है उनको कड़ी से कड़ी सजा दे मैं उलमा की जानब से ये दरख्वास्त करता हूँ कि इस पर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए और तमाम मुसलमानों से भी ये दरख्वास्त करता हूं कि वो सब्र करे इन मासन अल्लाह तबारक तौला ने फरमाया है कि अल्लाह सब्र करने वालों के साथ में है अगर दुनिया में इनको कोई सजा ना हो अल्लाह तबारक तौला इन जालिमों को बराबर उनको सजा देगा और अल्लाह की तरफ से जो सजा होगी और अल्लाह की तरफ से जो इनको अजाब आएगा उसको कोई रोक नहीं सकता है इसलिए इस मुल्क के ताने बाने को बाकी रखते हुए हम सब्र करें और कानूनी कार्रवाई करते रहे कानूनी कार्रवाई हम करते रहेंगे और कानूनी एतबार से हम आगे लड़ते रहेंगे और आखिर में भी मैं ये गुजारिश करता हूँ कि इस बात को आगे तक पहुंचाए ऐसी मैं दो बातें करके अपनी बात को खत्म कर सरजमीन है ये साधु संतों की सरजमीन है यहाँ बड़े बड़े संत पुत्रे हैं संत ज्ञानेश्वर महाराज संत तुल महाराज संत कुको महाराज इन्होंने अपने भक्तों को अनुयायी को हमेशा हम लोग सलामती का सबन दिया है इन्होंने नफरत का सबन नहीं दिया है लेकिन आज हमारे महाराष्ट्र की सरजमीन जो खुले मरदे और शाहू की सरजमीन है उसको कुछ शरपसंद जो है उसको दाकदार कर रहे हैं और उस शरपसंदी की वजह से आज हमारे महाराष्ट्र के अंदर हिंदू मुस्लिम तेर निर्माण हो रहा है और ये इसकी वजह से ये फसाद हो रहे हैं आज ये वाक्य वाक विशालगढ़ में पेश आया हम इसकी मजम्मत करते हैं और हम इसका धिक्कार करते हैं और हम इसका जवाबदार शासन और प्रशासन दोनों को समझते हैं आज ये दोनों उसके जिम्मेदार है अभी हुकूमत से गुजारिश करते हैं कि हमारी इस आवाज को ऊपर तक पहुंचाया जाए और जो मुजरिम है जिन्होंने जुर्म किया है, उनको सजा दी जाए और जितनी बात बात हैं डी न्यूज वृत्तवाहिनी सामाजिक शैक्षणिक राजकीय धार्मिक सहकार सांस्कृतिक कृषि या सर्व चालू घड़ाघा वेध घेणारी वृत्तवाहिनी डी न्यूज वृत्तवाहिनी वेध वर्तमानाचा